अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स हमारा ये बंदा वर्क कर रहा है मशीन के ऊपर। हमारा रिपेयरिंग एंड मेंटेनेंस सर्विस का काम है जिम इक्विपमेंट का। आपको इस हवाले से कोई भी काम हो आप हमारी कंपनी से रब्ता कर सकते हैं। देखें ये मशीन है, हमने प्रॉपर कर दी है। इसमें फॉल्ट आ रहा था, ये मशीन एडवांस की मशीन है, ये प्रॉपर कर दी है, सर्विस भी कर दी, इसकी अलाइनमेंट भी कर दी है। कोई भी काम हो आपको जिम इक्विपमेंट के हवाले से आप हमारी कंपनी से रब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला आपका फ़र्स्ट कॉल पे काम होगा।